श्री राम जी की दोस्तों, स्वागत है आपका श्री बालाजी कार बाजार दलोदा में। दोस्तों आज के लिए लेके आया हूँ बहुत ही शानदार डील। 2016 मॉडल की टाटा टियागो फर्स्ट ओनर गाड़ी, ओरिजिनल कंपनी रिपोर्ट के साथ 34,000 चली हुई है गाड़ी। और डाउन पेमेंट की बात करें तो 21,000 का डाउन पेमेंट है। और डिमांड की बात करें तो 3,11,000 रुपये की डिमांड है। तो चले सिर्फ बालाजी कार बाजार दलोदा, भावगढ़ बंटा। कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर दे रखे हैं।